Indian creativity derives from that diversity. We are unified because we are diverse. How exactly that is to be proved is what the poets are going to do it for you. I do believe a very dear friend of ours in the inaugural session had read a poem in which he had said, Hindustan ka andaaz sufiyana hai. That was the line which he had given to us. And drawing further on that line, let me tell you that there is an Indian epistemology which has to be developed now. Otherwise, poetry of India would be not only be in danger, but it would be dissipating itself in the struggle between and among languages. So first of all, there is a requirement that there is an Indian episteme created. And Indian episteme can be created only if poetry is taken seriously by poets themselves. Now the real danger to poetry today is that poetry has lost two things in our progress into the contemporary times. The first thing is that it has lost its memorability. And the memorability is explained as performativity of poetry. Poetry is not only read silently, poetry is also read aloud and heard by people. In global poetry, excepting, with the exception of some of the Latin American poets, particularly Pablo Neruda, I don't think there is any poet who could enthrall a whole lot of people, even fruit sellers in a market, by reading his poetry. I sometimes wonder, what is that poetry which Neruda was reading, which fruit sellers could understand? It's extremely difficult for us. Now the president and the secretary have very kindly arrived, and we welcome them to this meeting on behalf of the writers, and we request them to be present till the poets have read their poems. Thank you, Mr. President, and thank you, Mr. Secretary. I was taking a leap from whatever you had said, Mr. Tiwari, in your presidential address. I was saying that we have lost in this journey into postmodernity or whatever you call it, two very essential things. One is memorability of poetry. Poetry is no longer memorable. You cannot remember and recite lines and enthrall an audience. And second thing, which is most important, is that the art of poetry is getting lost. The subtlety and nuances that we are creating in poetry are largely read silently. It is for contemplation. But poetry as a communicative art form, as a performative art, is perhaps slowly dying. And that is largely because we think that we have borrowed a kind of Western modernity where poetry is really to be read silently, the British tight upper lip reading. But what actually exactly poetry expects us to do is to communicate to a large number of audience. How was Neruda communicating his poetry? There's a beautiful statement which Neruda himself made. He was asked, the fruit sellers in Chile to whom you read your poetry, do they understand that poetry? He said, yes, of course. He said, but what about your complex imagery, streams and torrents of imagery which you pour into the poetry? He said, who said that was poetry? Since I am the chairman, I would read the last. I'll use whatever time my fellow poets grant me. My sole job here is to ensure that the fellow poets sitting on this dais read their poetry. Thereafter, if time permits, if they allow me some time, I'll read a few of my poems. So with that, I start exactly in the order in which you have printed the invitation card, and that is the order of calling. First of all, I call Nilim Kumar to read his poetry. Nilim Kumar, an extremely competent young Assamese poet whom I knew many years ago. And mind you, he is by profession a doctor. He's a veterinary surgeon, if I remember correctly. So Nilim, read your poetry. Namaskar. I'll read my poem first in my own language, in Assamese. ভাড়া ঘৰ মোৰ এটা কোঠালিত তেওঁ বহে আৰু পঢ়া শুনা কৰে এটাত কৰে খোৱা লোৱা এটা কোঠালিত তেওঁ গান গায় আনটোত হৈ মোৰ হৃদয়ৰ চাৰিওটা কোঠালি
তেওঁ ভাড়া লয়, তেওঁ আন কোনো নহয় দুখ। হিন্দী ট্ৰান্সলেশ্যন, কিৰায়ে কা মকান, মেৰে এক কমৰে মে বেঠতা হে আৰু লিখতা পঢ়তা হে, এক মে কৰতা হে খানা পিনা, এক কমৰে মে গাতা হে দূসৰে মে সোতা হে, মেৰে হৃদয় কে চাৰো কমৰে কিৰায়ে পৰ লে লেতা হে, দূসৰা কোই নহী দুখ হে। दूसरा पॉइंट इन हिंदी, बारिश, हाथ उठाकर बारिश ने बस रुकवाई, हाथ उठाकर बारिश ने बस रुकवाई और तेजी से बस के भीतर समा गई। सीट खाली नहीं थी, मेरी देह से ही देह सताकर बारिश हैंडल पकड़कर खड़ी हो गई। हवा, बादल, बिजली या गड़गड़ाहट, बारिश का कोई साथी बैठा नहीं था किसी सीट पर। उन पर जो बैठे थे सब आदमी थे, वे बारिश के लिए अनजाने थे। बस के हिलने से बीच बीच में बारिश की बूंद और रिमझिम की आवाज़ लोगों की देह पर गिरती थी चितक चितक कर। कुछ लोग गर्दन उठाकर, कुछ लोग दूसरों के कंधे के ऊपर से ही देखते थे बारिश को, जो एक चंचल लड़की की तरह हैंडल पकड़कर खड़ी थी। धीरे धीरे बस के फर्श बारिश के पानी से हो गई थी गीली गीली। फिर भी कोई कुछ नहीं बोला था, सभी थे खामोश। हौले से मेरे कंधे पर एक बांह रख दी बारिश ने, मेरी कमीज की जेब के कागज भीग गए कमीज के साथ और भीग कर फैल गई कमीजों के बीच मेरी एक अधूरी कविता भी। नाक के ऊपर से बह रहे बारिश की बूंद बूंद पानी को पिया मेरे होठों ने अनजाने में, इसी तरह अनजाने में मेरे भीतर समा गई बारिश। मेरे भीतर था एक नन्हा आकाश, मेरे भीतर था एक नन्हा आकाश, आकाश देखते ही बारिश बरसने लगी। भीतर और बाहर से भीगते भीगते मैं जब बेहाल हो गया, बारिश ने मेरे कान में फुसफुसा कर पूछा, तुम बारिश में भीगे तो नहीं? रूबी गुप्ता, जालियांवाला बाग हत्याकांड जिस दिन घटा था, उस दिन रूबी गुप्ता के अंतर्वास नहीं सूखे थे। पक्की छत पर धूप में तार पर डाले कपड़े वापस लाते समय रूबी गुप्ता ने उस दिन भी पाया था कि सभी कपड़े सूख गए हैं, सिर्फ अंतर्वास नहीं सूखे। वह कांप उठी थी। जिस दिन उसके अंतर्वास नहीं सूखते, उस दिन दुनिया में कहीं ना कहीं कोई अनहनी घटती ही है। उपन्यास के लंबे घर में रहने वाली उस रूबी गुप्ता के बारे में मैं बीच बीच में सोचता हूँ। उनके अंतर्वास के साथ पृथ्वी की इन आपदाओं के संबंध के बारे में कोई नहीं जानता, किसी को बता भी नहीं सकती वह। दुनिया के बड़े बड़े भूकंप, ज्वालामुखी, सुनामी और हत्याकांडों के दिन रूबी गुप्ता के अंतर्वास नहीं सूखे थे। अंतर्वास बिना पहने वह रह नहीं सकती और बिना धोए भी। चुतपन में माँ ने सिखाया था नीचे पहनने वाले कपड़े कभी बासी मत पहनना। अब रूबी गुप्ता को एक ही चिंता है, अब रूबी गुप्ता को एक ही चिंता रहती है, अंतर्वास सूखे या नहीं। मौसम खराब होने पर वह स्त्री कर करके अपने अंतर्वास सुखाती हैं, क्योंकि दुनिया को बचाने का वह अनथक प्रयास करती हैं। नमक, दुख की तरह नमक भी सफेद है, दुख की तरह नमक भी सफेद है, झकझक सफेद। नमक और कुछ नहीं, दुख ही है।
यह पृथ्वी का तीन भाग पानी दुनिया के आंसू ही हैं, इसी से बनता है नमक। नमक खाते हैं इसलिए हमारा खून नमकीन है, आंसू नमकीन है, पसीना नमकीन है, यहाँ तक हृदय भी। हृदय तो है ही दुखों का भंडार, हृदय तो है ही दुखों का भंडार, नमक का भंडार, इसीलिए दिल के रोगियों को मना होता है नमक खाना। नमक खाकर ही हम दुख भोगते हैं, इसीलिए हमारे जीवन का तीन भाग दुख है। फिर भी नमक सबका प्रिय है, फिर भी नमक सबका प्रिय है, नमक के बिना हमारे पेट में अन्न नहीं जाता। नमक बिना स्वाद होता है मीठा, हमारी जीभ को सबसे ज्यादा पसंद है नमक। कारण अकारण हम नमक खाते हैं, कारण अकारण हम दुख भोगते हैं। सुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं, दुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं। बच्चे नमक नहीं खाते, उन्हें दूध में खुशियाँ यानी चीनी मिलाकर देनी पड़ती है। इसके बाद धीरे धीरे एक दिन उन्हें भी अच्छा लगने लगता है नमक। तब माएँ पड़ोसियों के आगे घोषणा करती है, उनके बच्चों को दूध अच्छा नहीं लगता, पसंद है केवल नमकीन, केवल नमकीन। इस तरह बच्चे भी धीरे धीरे नमक के शिकार होते हैं, दुख के शिकार होते हैं। पेड़ पौधों को भी नमक पसंद है, पेड़ पौधों को भी नमक पसंद है, नमक पाकर वे बढ़ते हैं। जंगल के जानवर क्या नमक पसंद करते हैं? करते होंगे, लेकिन उन्हें मिलता कहाँ होगा, कैसे खाते होंगे पता नहीं। लेकिन पालतू मवेशी नमक पसंद करते हैं, गृहस्थ उन्हें नमक खिलाकर अपने दुख का सहभागी बनाते हैं। एक दिन नमक ने मुझसे पूछा, हाथी के साथ मेरा क्या संबंध है, जो हाथी के मरने पर मेरे साथ दफनाते हैं उसे। पूछा, उस ताकतवर जानवर के अंदर भी कोई दुख है क्या जिसे नमक से ढकना पड़ता है। मैंने कुछ नहीं कहा, नमक को कैसे समझाऊं, आदमी का विज्ञान, नमक खुद ही भावुक है। यह जब इंसान नहीं रहेगा तब भी रहेगा नमक, जब दुनिया नहीं रहेगी तब भी रहेगा नमक, क्योंकि तब ईश्वर आंसू बहाएगा और आंसू का मतलब ही तो नमक है। नमक बचा रहेगा ईश्वर का आंसू बनकर। यह रहस्यमय और गूढ़ा नमक जिसने हमें इतना दिया है, जिसने दी है हमें जीवन की अमूल्य संपदा दुख का पात, जिसने दिया है हमारे जीवन में तैरने को आंसुओं का एक समंदर, उस नमक को मेरा नमस्कार। Thank you, Nilim, for the beautiful poems. Now I call upon Professor Ganga Prasad Bimal. About 10 minutes for all. Okay. धन्यवाद अध्यक्ष जी। मित्रों, मैं देर से आने के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन स्मार्ट सिटीज बनाने के उपलक्ष्य में ये पहले आरंभिक दिक्कतें हैं कि हम समय पर कहीं ना पहुंच पाए, क्योंकि सारा शहर जो है वो गाड़ियों से भर गया है। और एक दिन मुझे लगता है कि गाड़ियों के ऊपर पांव रख करके जाना पड़ेगा, वो दिन बहुत दूर नहीं है। और ये सब हो रहा है, अब संसार को नया बनना है तो बनेगा ही। मैं आपके सामने एक कविता पढ़ना चाहता हूँ, थोड़ी पुरानी कविता जरूर है लेकिन इसके पढ़ने के सबब हैं कुछ। एक तो ये कि मैं अपने पुरखों का भविष्य हूँ, तो मैं भी किसी जगह भविष्य से जुड़ा हुआ, और जो मेरा भविष्य है वो अभी दिखाई नहीं दे रहे हैं, तो शायद पैदा होंगे कल कभी। तो मैंने उनको ये संबोधित किया है, भविष्य के लोग।
भविष्य के लोगों, तुम जब हत्यारों की सूची बनाओगे तो मुझे मत भूलना। न सही, मैंने हाथों में बंदूक नहीं पकड़ी, पर मैं चुप था अन्याय के वक्त। कौवा घरों में लतीफे बाजों के बीच जो बड़बोले थे, उनमें से एक मैं भी था। जब हत्याएं होती थी मैं मुंह फेर लेता था, कितने मरे होंगे नाम संख्या नहीं है मेरे पास, पर मेरी सदी में हर साल बाढ़ से लाखों लोग मरते थे और मैं उन्हें हत्या कहता हूँ, क्योंकि सत्ता को मालूम था बाढ़ आती है आती रही। वेतन भोगी बाबुओं को क्या मतलब कि कोई झाबुआ में डूबे आंध्र में या बिहार में, कहीं भी मुझे ठीक इनके नाम पते नहीं मालूम। तुम मेरा नाम जरूर लिखना, न केवल मैं चुप था, विदूषकों के बीच था, बल्कि मैं तो सनसनीखेज सुबह के इंतजार में हमेशा सजग था। जब कुछ नहीं घटता था तब मैं बुझ जाता था। मैं तो हर तरफ से शामिल था, इसलिए मुझे भी सूची में शामिल करना, मुझे भी देना दंड, उपेक्षा का नहीं, उससे मैं जी उठूंगा। किसी शोक में इतिहास को फिर से लिखना, मरे सोते हुए लोग तब सो ही रहे थे, विश्वास पात्र अवसर, मैं हत्याएं कहता हूँ। हत्यारों में केवल वही नहीं शामिल जिनके साधन विफल हुए, अखबार बनिए अध्यापक कलाकार वे सब शामिल थे, इसलिए कि वे अपनी अपनी चिंताओं में अपने निर्माण में रत थे। इन्हीं के भविष्य से कितने अतीत टूटे और कितने वर्तमान ध्वस्त हुए, इसका हिसाब नहीं, लिखना इनके बिना। Respected voice and friends, first I will read one poem in Manipuri. Kongungi city, ire I Kongungi city kaya, kana hana yeng bidra batra ban singda upan singna ngai duna lai ucheksi. Sana kongang pangbi judi ngarang ahing tude mitra ban ngkai bada isen iru nungdu lupsun kai. Konishla di laurakli पेंद्र पप्पांद्र पथोदोक्षिं तम्थिप मियोद मिले कयागी अनुंद पखोला चिंथोरपदा मतंगी कल्लब नोले ने मागी हाक्षांद थोनि पपिजोंशिं कोंगी नुपी शिंदी पायर द्रमैरा मम्मं संचलवी इलुन बखोमला खोगं लब नवागी चिंबान तम्न सिमाई शिंद दिहोरी उपाद मसा मसाशिं चालिब लमयी मैगी येंदुना अपि पौसे मचागी उमंग मतम चिदा पिपाई पाक तुदा नोले मिंचिन ही होली इतक सिंह तोरबान तमना इरवे हो जिक्षु खुंगंगगी से सिथी कयागे। इन इनिस बिलेश्टे चिंदेन बेरिप ऑफ क्लॉथ in groups, becoming in burden of potence, began to skip and race in the hinge and the bellies, in empty pinch of pistols, bars will pet a part, return to the village tree, beating their wings to sing morning the hymns. Searching tomorrow's road, Sindre play without a fear, a green pins and meadows. The gentle breeze bring the news, our village then told by godmother. Next poem, the old woman's picture. Only after her death could they know, the old woman of this village, the pitcher left by her pond brimming with water,
was for dowsing growing wildflowers. The water of that pitcher has dried up today. They realized that, the old woman on her head had carried with great effort the pitcher sourcing with a brimful of water when not getting to drink even herself. The old woman knew the moment she drank even a plumpful of water, the villager would raise a hue and cry. Therefore, the old woman did not want to hear their wails. While thinking of themselves, no one saw that. No one saw that the old woman who bore the pitcher of the water was almost drying up fresh. None brought water on her lips, even if she had been waiting, cupping her hands. She had faced it herself. On steep hill paths, through many footsteps from the deep ravines that all no one knows, this cool water for the village of Alwar. The welfare branch now who will taste fresh water once more. Now I call upon Prabha Ganorkar, Marathi poet. Namaskar. Lekin wo naram dhul chipak ke baithti rehti pairon par. Pair dhone ke baad ghar ke aangan ki gobar mishrit mitti pyar se लगती थी पैरों के तलवे में। अभी तक रास्ते पहचान के थे, जैसे रोज घर से पाठशाला तक साथ जाने वाले दोस्त। गांव के बाहर से जाने वाला रास्ता भी नहीं था अपरिचित, भटकने नहीं देता था, ले जाता था साथ साथ। उस पर चलते हुए आती थी आसपास के खेतों की महक, छू लेती थी आमों की बहार की गंध और पेड़ों की छाया रहती थी हमेशा सर पर। ये रास्ते न जाने कहाँ खो गए और बाद में जो नए मिले घर से दूर ले जाते गए, होते गए लंबे और बेमरोबर। रास्तों की बन गई काली सड़कें जिन पर चला नहीं जा सकता था नंगे पैर। सड़कें उड़ाने लगी काला धुआं और उनके साथ बसे हुए घर अनजान लोगों के थे जो मुझे नहीं जानते थे। उन पर नहीं थे पेड़ मुझ पर छांव रख करने वाले। सड़कों के मार्ग बनते गए और बनते गए महामार्ग जिन पर मरे पड़े रहते थे पंछी प्राणी या बेनाम लोग। महामार्ग दिखा दे गए धोखे चिन्हों से बिना किसी आवाज के, विनिर्विकार और तटस्थ। रास्ते से चलने वाले लोग पशु या पेड़ पीछे चले जाते रहे और मुझे घर की तरफ ले जाने वाली धूल भरी नरम राह कहीं गुम हो गई। द पोएम इज चिड़िया। चिड़िया चिड़ियां एवें ही चुंझां पौंचे कर दियां हैं। चिड़ियां एवें ही चुंझां पौंचे कर दियां ने शीशियां दे देश मथे अपने पंदियां ने। चिड़ियां ची ची पियां कर दियां ने सूला जे घा नूं कंगणी पियां समझ दियां ने। चिड़िया चुहक चुहक कर दियां ने साजिशां दे फलां नू रस समझ चटक दियां ने। चिड़िया टप टप पियां नच दियां ने शिकारी दे जाल नू महल पिया समझ दियां ने।
चिड़ियां पर पईयां छटकदियां ने अग दे दरिया विच डुब डुब तरदियां ने चिड़ियां बड़ियां बेसमझ ने चिड़ियां बड़ियां बेसमझ ने काले लाल हरफां नू गीत पिया समझदियां ने चिड़ियां बड़ियां बेसमझ ने काले लाल हरफां नू गीत पिया समझदियां ने मारचंद तिवाड़ी जी फ्रॉम राजस्थान कविता का शीर्षक है आत्म भूख मारिया ई लीला छे के प्रेत लीला मारिया ई लीला छे के प्रेत लीला कारण के मारी सासा सासा नी दुखरा पड़ पसवाड़ा छे निस्ते मारा भाईला करो एक उपाव मारा भाईला करो एक उपाव मने वो लतीफा बनाए दो प्लीज रेल मंत्री रेल बजट राखती वेला काले जी को संसद में चुड़ाया छो जुलाई महीने री दिस बिहून हवारे जोर वाम फकत वाम लुलता है बेबीज की कर मने मारा मा जाया क्यों लगा रहे मैं एक निरोगी हताशा रो लासानी मरीज तो कोनी कूड़ी मुलक होठा माथे चेप्या डॉक्टर करता मैनेजर बत्तो लागतो गांठ रो पूरो भगत नामरो ओ हकीम मने किनी खटारा साइकिल जो रिपेयर करनी क्यों चाहे जबकि मैं तो आतकात नहीं जानू के मारी आत्मा रो बसो इनरे लारले पेड़े में छे के इनरे आगले